अगर आपको कोई तकलीफ न हो तो क्या आप कुछ देर के लिए मेरे बच्चे का ख्याल रख सकती हैं? अब फिक्र ना करें, मैं हूं ना। शर्म नहीं आती तुझे? हंसता है तू तो गया बेटे। अबे माफी मांग। 2, 3 साले दरवाजा खोल, नहीं तो तोड़ने का खर्चा करता हूँ मैं। साले मैं तेरे जिस्म की एक एक हड्डी तोड़कर उसकी माला बनाकर। अबे पागल है, ये बॉम्ब है। मेरा नाम ही काफी है लोगों के पसीने छुड़ाने के लिए। साले टांगे तोड़ दूंगा तेरी मैं।